से किसानों को मिली राहत। झमाझम बारिश से आगमन हो रहा है प्रभावित। बारिश से लोगों को घरों से निकलना हुआ मुश्किल। वहीं पटना सिटी में भी जमकर हुआ बारिश। 1 घंटे की बारिश में गलियों में पानी का हुआ जमाव, जो देख सकते हैं। राजधानी पटना समेत राज्य के अधिकांश जिलों में हो रही तेज बारिश। गरज और चमक के साथ तेज बारिश से जारी निसर्ग तूफान के प्रभाव से मौसम बदला। एंकर पिंकी सिंह के साथ न्यूज ग्राम 24 टीम की रिपोर्ट। खबरों में अपडेट रहने के लिए हमारे YouTube चैनल न्यूज क्राइम 24 को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को जरूर दबाएं।